2021 आ चुका है और मुझे नहाने का मन कर रहा है। मैं गया दुकान और लेके आया साबुन, पर इसको रखूं कहाँ पे? ओहो, ये क्या आया है? चलो देखते हैं। आ जाओ भाई, नहाने जाते हैं। मुझे नहाने जाना है। तो बन गया है हल्क होल्डर। चलो जाते हैं स्नान करने। अब होगा विसर्जन।